सतगुरु से पातशाह ने कैसी आवाज़ अगर नालों नाल अगर मैं ये ना दसा कि गुरुद्वारा श्री जन्म स्थान के हेड ग्रंथी सरदार प्रेम सिंह जी प्रेमपुरा की ये बच्ची है। सो ये अकाल पुरख दियां बख्शिशां कि गुरुद्वारा जन्म स्थान के ग्रंथी हो, गुरुद्वारा जन्म स्थान और गुरुद्वारा पटना साहिब की हजूरी राखी जते बनो। सो सतगुरु जी पातशाह के नाम इसी तरह गुरु घर नाल जोड़ी रखें और वो इसी तरह सेवा संभाल करते रहें। ਹੁਣ मैं बेनती कराँगा पाकिस्तान सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के जनरल सैकटर जो कि एक रागी की सेवा भी निभाते हैं भाई साहब भाई विकास सिंह जी केवल 5 मिनट राही मैं बेनती कराँगा ताकि उस तो बाद आप भाई ज्ञान सिंह जी होरां सुनना है। कुछ उपरांत साहिब श्री अखंड पाठ साहब जी के भोग पैन जी और फिर मलेशिया तो जो उचित तौर पर ज्ञानी बलदेव सिंह जी समूचा जो रागी जत्था है जो बहुत प्रेम सत्कार नाल कीर्तन करते हैं आपने उन्होंने को समाप्ति करवानी है। सो भाई साहब भाई विकास सिंह जी
के